तो हेलो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप भी अपने दोस्त से जो है वीडियो कॉलिंग बात कर रहे हैं व्हाट्सअप से, लेकिन वहां पर आपका आवाज़ जो है क्लियर नहीं जा रहा है। तो इस प्रॉब्लम को जो कैसे ठीक कीजिएगा, तो आज के इस वीडियो में आप लोग को बताएंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को लेते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों, आप भी जो व्हाट्सअप अपने दोस्त से जो वीडियो कॉलिंग बात कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पर आपके आवाज़ जो है आपके दोस्त के पास नहीं जा रहा है क्लियर। तो इसे ठीक कैसे कीजिएगा, तो सिंपल से आप लोग अपने फ़ोन में जो सेटिंग ओपन कर लीजिएगा। जैसे आप लोग अपने फ़ोन में जो सेटिंग ओपन कीजिएगा, तो आपके मोबाइल पर कुछ इस तरह जो इंटरफेस जो है सो हो जाएंगे। तो सिंपल से यहाँ पर आप लोग को नीचे को स्क्रॉल करना है। जैसे नीचे को स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप लोग को एक सेटिंग मिलेगा ऐप मैनेजर का। आप लोग को सिंपल से इस सेटिंग पर जो क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पर कुछ इस तरह जो इंटरफेस जो है सो हो जाएंगे। तो सिंपल से यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, सबसे फर्स्ट वाले ऐप वाले पर जो है क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद आपके मोबाइल में जितने भी ऐप होंगे यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो सिंपल से हम आप लोग को नीचे को स्क्रॉल करके यहाँ पर जो है व्हाट्सअप ऐप को जो है आप लोग को खोज लेना है। तो यहाँ पर नीचे को स्क्रॉल कीजिएगा तो यहाँ पर नीचे को व्हाट्सअप ऐप जो है लोगो शो हो जाएगा। तो सिंपल से आप लोग को नीचे को स्क्रॉल करिएगा। जैसे नीचे को स्क्रॉल करेंगे तो व्हाट्सअप ऐप जो है शो हो जाएंगे। तो आप लोग को सिंपल से जो है व्हाट्सअप ऐप पर जो है क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पर कुछ इस तरह जो इंटरफेस जो है शो हो जाएंगे। तो सिंपल से हम देख सकते हैं आप लोग को यहाँ पर तीसरे नंबर पर आप लोग को परमिशन का सेटिंग मिलेगा। आप लोग को परमिशन वाले सेटिंग पर जो है क्लिक कर देना है। जैसे परमिशन वाले सेटिंग पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पर कुछ इस तरह जो इंटरफेस जो है शो हो जाएंगे। देख सकते हैं यहाँ पर नीचे पर बहुत सारा जो सेटिंग शो हो जाएंगे। तो सिंपल से आप लोग जो है वीडियो कॉलिंग बात करते हैं, उस समय जो आवाज़ आपके दोस्त के पास जो क्लियर नहीं जा रहे होंगे, तो आप लोग को सिंपल से यहाँ पर इस सेटिंग पर क्लिक करना है। एकाएक सारा सेटिंग को यहाँ पर आप लोग को अलाउ पर जो है क्लिक कर लेना है। देख सकते हैं हमारे फ़ोन में पहले से जो है अलाउ पर क्लिक है। अगर आपके फ़ोन में नहीं अलाउ पर क्लिक है तो ये सारा सेटिंग को आप लोग जो है अलाउ पर क्लिक कर लीजिएगा। तब आप जो है व्हाट्सएप से अपने दोस्त से जो है वीडियो कॉलिंग बात करिएगा, तो वहाँ पर जो है साफ साफ आवाज़ आपके दोस्त के पास आपका जो है आवाज़ जाएगा। तो आप लोग ये सारा सेटिंग को जो है अलाउ कर लीजिएगा। तो वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो वीडियो कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। तो चलिए कल के वीडियो मिलते हैं।